अरे देवा रे देवा, हे भोलेनाथ। बॉडी बिल्डर के सामने तो मौत आ गया। असल में ये बॉडी बिल्डर सुबह सुबह जिम करने जा रहा था, तभी अचानक नाली में घुस जाता है। फिर बंदा जल्दी जल्दी अस्पताल चला जाता है। तभी डॉक्टर जब देखता है तो बॉडी बिल्डर के पूरे बॉडी में कई प्रकार के ढेर सारे गंदे कीड़े लगे होते हैं। फिर डॉक्टर बॉडी बिल्डर को ठीक करने के लिए एक बड़ा सा तलवार लेकर सभी कीड़े को काट काट के हटाने लगता है। तभी डॉक्टर को अंदर से फीलिंग आता है कि इस बंदा को ठीक करना बहुत मुश्किल है, इसका मौत भी हो सकता है। लेकिन डॉक्टर हार नहीं मानता है और सभी कीड़े को हटाने के बाद हाथ से दबा दबा के बड़ी आंख वाले सारे कीड़े को निकाल देता है। तब तक ये बॉडी बिल्डर बेहोश हो जाता है। फिर डॉक्टर चाकू से ऊपर के कंधे मांस को हटा के जब कीटनाशक स्प्रे मारने लगता है तो अंदर के सभी कीड़े गोली की रफ्तार से बाहर निकलने लगता है। लेकिन तभी कुछ ऐसा होता है जिसे देखकर आपका भी आंखें फट जाएंगी। उसे देखने से पहले माता लक्ष्मी जी के नाम लेकर इस वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना, ताकि आपके पास कभी धन की कमी ना हो। तो दोस्तों, उसके बाद डॉक्टर 1000 कोशिश करने के बाद भी इस बॉडी बिल्डर की मौत हो जाती है।